हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे, क्योंकि आपकी अच्छी सेहत ही हमारे चैनल का मुख्य उद्देश्य है। आज भी हम आपके लिए एक बेहतरीन आयुर्वेदिक रेमेडी लेकर आए हैं जो आपकी सूखी खांसी को मिनटों में छूमंतर कर देगी। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो ऐसी ही बेहतरीन आयुर्वेदिक रेमेडीज और हेल्थ मंत्रा के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो को आप मिस ना कर सकें। तो दोस्तों, बात करते हैं सूखी खांसी की। तो मौसम में बदलाव और धूल मिट्टी और कई बार खान पान में गड़बड़ी इसके मुख्य कारण बनते हैं। तो परेशान मत होइए, हमारे पास आपके लिए अमरूद के पत्तों की रेमेडी है जो आपकी खांसी को बड़े ही नेचुरल तरीके से ठीक करेगी और कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा, जैसा कि आमतौर पर कफ सिरप को पीने पर होता है। ज़्यादातर तो कफ सिरप सुस्ती डाल देते हैं जो नौकरी पेशा लोगों के लिए परेशानी का सबब बन जाता है। तो चलिए जानते हैं कि सूखी खांसी को दूर करने के लिए हमें क्या करना होगा। आपको एक अमरूद का पत्ता खाना है और उस पत्ते को खाने के बाद आपको 1 गिलास गुनगुना पानी पीना है। यदि आप पत्ता नहीं खा सकते तो अमरूद के कुछ पत्तों को पीस लें और उसमें से रस निकाल कर पी लें और बाद में गुनगुने पानी का गिलास पी लें। तो दोस्तों, यह थी एक बहुत ही नेचुरल आयुर्वेदिक रेमेडी जो आपकी सूखी खांसी को कुछ ही मिनटों में दूर कर देगी। तो ऐसे ही और बेहतरीन आयुर्वेदिक रेमेडीज़ के और हेल्थ मंत्रा के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें डिवाइन आइडियाज़। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।